गुड मॉर्निंग बेटा, लेट्स कंटिन्यू विद चैप्टर नंबर 5 अर्थमेटिक प्रोग्रेशन। वी वर डूइंग द थर्ड एक्सरसाइज 5.3 टिल क्वेश्चन नंबर 4 वी हैव डन एंड 2-3 क्वेश्चंस आई हैव गिवन यू फॉर द होमवर्क। सो लेट्स प्रोसीड विद क्वेश्चन नंबर 9। इन द नाइंथ क्वेश्चन फाइंड द सम ऑफ द फर्स्ट 51 टर्म्स ऑफ द एपी। N is 51, which is given. Second term and third term. Second term means A2 is given. Third term means A3, that is 18 is given. You have to find S51. You have to find the sum of the 51 terms of the AP. Sum of 51 terms. N is given. Now let's start with this. A2 means A plus D is equal to 14. A3 means A plus 2D is equal to 18. Solve these two equations to get your A and D. Subtract 1 and 2. Cancel, minus D is equal to minus 4, D is equal to 4. Difference aa gaya 4. Now put this D in the first equation. A is equal to 10. First term is 10. Now we want to find S51. Firstly, we will write the formula. Sn is equal to n by 2. We will use the first formula because the last term is unknown. Okay. Last term is unknown. So you will use the first formula. S51 is equal to 51 by 2. A is your 10. This is 50. And D is your 4. 51 by 2, 20 plus 54, that is 74. When you will cancel out, it will give you 51 into 37. Multiply them. Multiply them and get the answer. That will be the sum of 51 terms of the AP. That will be the sum. This is question number 8. The question that we have just discussed is your question number 8. Done. Question number 9. Question number 9 is the sum of the first 7 terms is 49 and sum of the first 17 terms is 289. Sum of the 7 terms is 49. Sum of the 17 terms is 289. Sum of the 7 terms ka matlab hai first 7 terms and 17 terms ka matlab hai first 17 terms of the AP has a total of 289. Now apply the formula of SN. Firstly, you will write the formula here, then you will use it. It's compulsory to write the formula. A7 is equal to 7 by 2, 2A plus 6D. S17 is equal to 17 by 2, 2A plus 16D. 17 minus 1, 7 minus 1. 7 terms ke liye 7 aur 17 term ke liye hi aa gaya.
मैम मेरे को बोलना था कि पीछे आंसर 5610 आ रहा है क्वेश्चन नंबर 8 का. 5610 10 आ रहा है लास्ट में, ये कह रहे हो आप? मैम मैंने मतलब पीछे आंसर चेक किया ना क्वेश्चन नंबर 8 का, तो वो आंसर दिखा रहे हैं 5610 और हमारा यहाँ पे अगर मल्टीप्लाई तो... एक मिनट में ये वाला क्वेश्चन नाइन्थ करवा लो, फिर इसको एक बार रिव्यू कर लेते हैं, ओके मैम. ठीक है? एक मिनट, अब तो रब कर दिया ना, तो ये करवा ले, फिर एक बार चेक कर लेते हैं. मैं ये रब नहीं करती. हाँ जी अरमान. मैम वो ब्रैकेट्स में थोड़ी प्रॉब्लम हुई है, 15 × 4 200 + 20 = 220 आना था. हाँ जी हाँ जी, मैंने इसको प्लस कर दिया. ठीक है ठीक है, इसको मल्टीप्लाई करना है. 220, दिस इज 200 + 20, दैट इज 220. 220 51/2 × 220, 11 से मल्टीप्लाई कर रहे हैं. 51 को 11 से, ये सेम 1, 5 सेम 6, 5610. ओके, जस्ट मेक दिस करेक्शन. वी हैव टू मल्टीप्लाई, आई हैव जस्ट एडेड देम, दैट्स व्हाई वी आर गेटिंग रॉन्ग आंसर. तो मल्टीप्लाई करके 200 + 20, 210, 5610. Now, the sum of the 7 terms we have written, sum of the 17 terms we have written, and this is equal to 49, this is equal to 289. So, from here, we will get two equations. Solve kar lete hain. Pehle ek ko solve kar. 49 is equal to 7/2, 2a + 6d. Ye idhar chala jayega. 14 is equal to 2a + 6d. This 2 will multiply here, 7 will divide. Take 2 common. That is this. You are getting first equation as this. Okay. Now start the second equation. For the second equation, let's start with the sum of 17 terms. S17 is equal to 17/2, 2a + 16d. This is your 289. Into 2/17, that is 2a + 16d. 34 is equal to 2a + 16d. a + 8d is 17. This is your equation number 2. So we have got two equations, 1 and 2. Now you have to solve them. You will subtract 1 and 2. a + 3d is equal to 7. a + 8d is equal. I have written subtract 1 and 2, so you can take any equation at the first place or at the second place. This is -5d is equal to -10, d is equal to 2. Common difference you are getting as 2. Now put this d is equal to 2 in the first equation. Put d is equal to 2 in 1. a + 6 is equal to 7. A is equal to 1. First term is 1. First term, Avi. Now, what you have to find is, find the sum of the n terms. You have to apply the sum of n terms. N is equal to n/2, 2a + n-1 × d. n/2, 2 + 2n - 2. Is it okay? The value of n is not given. You have to get the sum of n terms. So you will take n as n. This will cancel out. n/2, we are left with 2n inside the bracket. This 2 will cancel out. n × n is n squared. Thank you.
इज इट ओके? ये जो क्वेश्चन नंबर 9 की है ना, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट, एग्जाम में आया हुआ है कई बार. टेंथ क्वेश्चन, एन इज 3 + 4n, शो दैट a1, a2, a3 एंड an फॉर्म्स एन ap. पहले तो आपने ये शो करना है कि ये जो nth टर्म दी हुई है, पहले ये ap फॉर्म करती है. एपी कब फॉर्म होती है? जब कॉमन डिफरेंस सेम होता है. लेट्स चेक द टर्म्स एंड यू विल चेक देयर कॉमन डिफरेंस. टू क्वेश्चंस आर देयर, पहले आपने एपी चेक करनी है फिर सम निकालो. नाउ लेट्स पुट वन एंड वन पुट कर दिया आपने, 7 आ गया. ए को आपने 2 पुट कर दिया, 11 आ गया. 3 पुट कर दिया आपने, 15 आ गया. nth term आपको दी हुई है 3 + 4. Now let's check the difference. a2 minus a1 is 11 minus 7, that is 4. a3 minus a2 is 15 minus 11, that is 4. Difference same है. a2 minus a1 is same as a3 minus a2. This implies a1, a2, a3 and so on form AP. Form an AP. A1, A2, A3 and AN forms an AP. Now what you have to do is you have to get the sum of first 15 terms. N 15 दिया हुआ है, आपने इसका सम निकालना है. S15 you have to get. Now apply the formula of 15 terms. Yes, look here. 15 terms का सम निकालना है. आप A15 निकाल सकते हो. If you put N as 15, you will get the nth term. Nth term means 15th term आपको मिल जाएगी. तो AN आपको दिया हुआ है, इसमें A15 find कर लो. 15 4s are 60, 63 आ गया. मतलब 15th term आपके पास आ गया 63. आप S15 निकाल रहे हो, राइट द फॉर्मूला. पहले SN लिख लो. A plus AN, last term, first term plus last term. We are finding S15, 15 by 2. First term is your 7 and nth term, मतलब 15th term is your 63. 15 upon 2 into 70, 35 आ गया. 15 into 35. Five to five. Check the answer. Is it okay? Okay. Second part is there that you will do as homework. Question number 10. B part homework. Question number 10, B part is your homework. ये जो आपने 10th question किया है ना, ये तो simple है बिल्कुल. अब जो 11th question करेंगे ना, That is very, very, very important. अभी जो इसके पहले की है आपने सम वाला, वो भी इम्पोर्टेंट था 9. अब जो क्वेश्चन नंबर 11 करेंगे वो भी इम्पोर्टेंट है. यहाँ पे A1, A2 से S निकाला है, वहां पे S दिया है, S से A1, A2 निकाला है. और A की टाइप का सिर्फ क्वेश्चन है वो, जिसमें सम के साथ आप टर्म्स निकालते हो.
वो वाला क्वेश्चन इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि सम से आप ए एनएक्स टर्म या ए वगैरह निकाल दो। The sum of the n terms of the AP is this, मतलब SN is given, find the first term. अब देखो इधर, अगर मैं आपको कहूं किसी AP में एक ही टर्म है, सिंगल सिंगल टर्म है, मतलब A1 यही हो गया, और इसका सम क्या होगा, सिंगल टर्म का सम क्या होता है, वो भी सेम ही होगा। इसका मतलब अगर किसी AP में वन टर्म है तो उसका सम भी सेम ही होता है। अगर इस AP में नेक्स्ट टर्म 4 है तो इसका सम क्या होगा, टू टर्म्स का सम 6 होगा, मतलब A1 प्लस A2 करके S2 आ गया। थर्ड टर्म है 6, अगर आप तीन टर्म्स का सम निकाल रहे हो तो तीनों का सम क्या आ जाएगा, 12। क्लियर है ये? मतलब कहने का मतलब ये है कि अगर आप फर्स्ट टर्म लेते हो तो दैट विल बी सेम एज योर S1, S2 लेते हो तो दैट विल बी द सम ऑफ A1 एंड A2, थर्ड टर्म लेते हो तो दैट विल बी द सम ऑफ A1, A2 एंड A3। ठीक है, मतलब जितनी कंजेक्टिव टर्म्स होंगी उनका सम के इक्वल होगा। नाउ वी विल यूज दिस कंसेप्ट हियर। इफ आई राइट एन एज 1, 3 आ गया, मतलब जो S1 है दैट विल बी सेम एज योर A1। सम ऑफ फर्स्ट टर्म कहो या फर्स्ट टर्म कहो, दैट विल बी सेम। अब हम 2 पुट करते हैं यहाँ पर, 4 2 8, 2 पुट करते हैं 4, आंसर आ गया 4। S2 आ गया आपके पास 4। अब S2 है क्या, A1 प्लस A2 का सम? S2 है क्या A1 प्लस A2 का सम? यही है ना, A1 की वैल्यू क्या है, 3, तो A2 क्या आ जाएगा, A2 क्या आ जाएगा, 1 आ जाएगा या नहीं? इज दिस क्लियर? S2 का मतलब है सम ऑफ द फर्स्ट टू टर्म्स। आपके पास ये A1 है 3, यहाँ पुट कर दिया, सेकेंड टर्म आपके पास आ गई 1, इज इट ओके? आपके पास A1 आ गया, A2 आ गया, ठीक है। अब देखो क्वेश्चन में क्या कहता है आपको, व्हाट इज द फर्स्ट टर्म हो गया, व्हाट इज द सम ऑफ फर्स्ट टू टर्म्स, सम ऑफ फर्स्ट टू टर्म्स इज ये S2, पहली दो टर्म्स का सम, मतलब S2 4 आ गया। व्हाट इज द सेकेंड टर्म, ये आ गया। व्हाट इज थर्ड टर्म, मतलब A3 निकालना। चलो A3 तो सिंपल है, A3 क्या होता है, A3 क्या होता है, A+2D या A2 के अंदर D प्लस कर दो, यही होता है ना। AP क्या कहती है आपको, एडिंग कॉमन डिफरेंस या फिक्स्ड नंबर टू द प्रीवियस वन। तो A3 का मतलब आएगा A2 के अंदर D ऐड कर दो, D मतलब कॉमन डिफरेंस, ठीक है, या फॉर्मूला लगा लो A+2D। डी क्या है बच्चे, डी नहीं फाइंड किया, डी क्या है, फर्स्ट टर्म और सेकंड टर्म का डिफरेंस, डी क्या है फाइंड कर लेते हैं, पहले डी फाइंड कर लो, A2 - A1, 1 - 4, दैट इज -3, A3 इज A+2D फर्स्ट टर्म प्लस 2 - -3 -3, A3 आ गया आपके पास -3। A3 आ गया थर्ड टर्म। नेक्स्ट इज फाइंड A10, टेंथ टर्म। टेंथ टर्म क्या होती है, A+9D फर्स्ट टर्म प्लस 9 × D इज -3, 3 - 27, दैट इज -24, ठीक है। यस अरमान,